190 डिमांड करें इसकी। ये देखें जी, माल ही माल आया है। ये साइड से भी का खड़ा हुआ था। प्राइस पता करने का फ़ायदा ही नहीं है। डबल रेट मांग रहे हैं, कोई देने वाली कोई बात ही नहीं कर रहे। डिमांड पता करने का फ़ायदा नहीं है। 160 180 डायमंड के अच्छे का मांग रहे हैं। पहले जो दिखाया था आपको 3 लाख रुपये इसके मांग रहे हैं। फाइनल कह रहे 260 का दूँगा। सात लाख डिमांड कर रहे हैं। अभी जो लेकर गए हैं 7 लाख रुपये का माल। फिर इससे दिखाते हैं। अब क्वालिटी अच्छी आ रही है, वीडियो की बताएं ज़रा। जी डिमांड ज़्यादा है। VIP टेंट्स आखिरी हफ्ते आखिरी 10 दिन बाद देंगे। जब आखिरी 10 दिन हफ्ता रह जाएगा फिर आएंगे। फिलहाल यही माल है। संगजानी माल नहीं आया अभी भाईजान। अभी सिर्फ काम शाम ही कर रहे हैं, लाइट्स वगैरह लगाई हुई हैं। कह रहे थे वह आजकल में आ जाएगा। पति जंगी बैल भाईजान इस दफा महंगे हैं बहुत। पंजाब वाले बड़ा इस बार तो जंगी लेके आए हैं, मोटे मोटे बड़े आए हैं, सही पले हुए। फैजाबाद से लगते होंगे 20-25 मिनट, 20 मिनट।
देखें ये छोटे माल की तरफ आए हैं हम अभी। शेख अब्दुल्ला नई भजन दुम्बे अभी तक नहीं देखे हमने, नहीं आए होंगे। ये खुलवा रहे हैं, इनसे दिखाते हैं। बताएं जी कितने का आना चाहिए? कितने पैसे हैं? पहले मोल तो बताएं। 180 का कितने पैसे में? 2,30,000। 2,30,000 मांग रहे हैं। धोंदा है। कापी नो सी कापी नो ₹1,00,000 बोला है लेकिन कोई जवाब नहीं आया इनकी तरफ। आप बताएं जी कितने का लेना चाहिए था? 2,30 बोले हैं उसने। ये चेक करें जी। ₹140 डिमांड कर रहे हैं। इधर आओ आप। लाइट मेरे ख्याल से सही नहीं पड़ी यहाँ पे। 140 कह रहा था। ये सिर्फ उनके लिए दिखा रहे हैं जिनकी कम रेंज है, तो भाई मैसेज करते रहते हैं कि छोटे बच्चे भी दिखाया करें उनके लिए। भाईजान बड़ा दिखाते हैं तो फिर आप कहते हो छोटा दिखाओ, छोटा जानवर दिखाते हैं फिर आप कहते हो बड़ा दिखाओ। हमारे साथ ही लाइव रहें, इंशाल्लाह जब बड़े आएंगे तो फिर बड़े भी दिखा देंगे आपको। दिखाते हैं जी 90 तक भी दिखाते हैं आपको भी। फ़िलहाल 90 का देंगे तो नहीं, लेकिन जो 90,000 के हैं जानवर दिखाते हैं आपको। क्यों जी क्या हो गया वीडियो को? दिखाते हैं जी शमीर शेख।
काजिब खान सही आ रही है, हमें मारा था फिर है। वीडियो सही आ रही है तो भी बताएं, नहीं आ रही तो भी बताएं। सिग्नल तो ठीक आ रहे हैं। वीआईपी टेंट्स लगेंगे भाईजान आखिरी हफ्ते, आखिरी 10 दिन क्या है तक आपकी आइडिया? इस्लामाबाद को मंडी। आओ आओ। करम भाई ठीक है, आप सुनाए खैरियत से हैं? नहीं जी जी बिल्कुल, अभी जिस साइड हम आए हैं साइड लाइट कम है वाकई। फिलहाल कोई परचेजिंग नहीं हो रही। जी आई 14 वाली है। जी आया नया माल भी यार। रेट ज़्यादा है। बहरोज खान भाईजान रेट ज़्यादा है फिलहाल। ओहो बच्चा खुला हुआ है कि क्या चक्कर है इसका? नहीं बंदा हुआ है। मैंने यही कहा, मैंने रेट पता करो। जी जी जाते हैं बकरेवाल साइड धनिया सलीम, जाते हैं बकरेवाल साइड में। कल कोशिश करते हैं डे लाइट में ज़रा दिन में आके भी सारी मंडी आपको विजिट करवाएं। कोई शमीर शेख कोई नहीं नज़र आ रहा फिलहाल लेने वाला। फिलहाल विंडो शॉपिंग वाले हैं सारे। जी जी अल्लाह का शुक्र। निशान भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? फ़िलहाल तो मंडी साफ़ सुथरी, आपको पता है फिर एंड में रश पड़ जाता है तो मंडी की थोड़ी हालात ख़राब हो जाते हैं। फ़िलहाल विंडो शॉपिंग के लिए सही है। कितने पैसे? 190 मांग रही। 190 है जी। मंडी की सूरत-ए-हाल फिलहाल तो ना पूछें। ये 190 मांग रहे जी। देखिए बताएं कितने तक लेना चाहिए।
ये आ गए खरीदार लेने के लिए। ये आज खरीद लेंगे। चेक कर रहे हैं मक्का ये, मुझे लग रहा है सौदा कर लेंगे। कहाँ चेक कर रहे हैं देखें। नहीं जी कोई बात नहीं बनेगी, सौदा रह गया जी इनका। इधर सब छोटा माल है एंड पहली जगह पे। ये बिल्कुल हम कॉर्नर पे आ गए हैं इस टाइम मंडी के। इधर आ जाओ। सो गया जी। आगे रास्ता नहीं है इधर, वापस वापस। खुद भी भाईजान बैल ही लेंगे। पिछले साल खुद पाला हुआ था, इस बार मंडी से लेंगे। एक तो भाईजान ये वीज़े इनसे ले लें, मेहरबानी करें। जब भी लाइव आते हैं ये बार बार कमेंट कर रहे होते हैं। एक आईडी से ब्लॉक करो, दूसरी इनकी नहीं आ जाती है। मोमिन साहब बैल ही लेते हैं, हम बैल की कुर्बानी करते हैं। जी जी भाईजान मुबीन खान, क्या पूछा आपने? तकरीबन 70-72 हज़ार रुपया। देखते हैं भाईजान, इधर से मिल गया उधर से। आगे पीछे मंडियाँ जाते रहेंगे, जिधर से कोई खूबसूरत सी चीज़ मिल गई उधर से ले लेंगे। सिक्योरिटी किस हिसाब की सिक्योरिटी का कह रहे हैं आप? वैसे जो है मंडी की बाउंड्री पे खड़े हुए हैं ये सिक्योरिटी वाले ना।
पार्किंग का भाईजान एंड पे पता चलेगा, अभी तो रश नहीं है तो इतना पार्किंग का रोला नहीं है। ये पिछली बार तूने सारे खा लिए थे ना अकेले ही, अब तुझे नहीं मिलेंगे। रेट सही है भाईजान, जानवर बहुत ज़्यादा आ गए हैं, मतलब फुल तो नहीं है अभी मंडी लेकिन काफ़ी आ गए। अम्मी भाईजान इस्लामाबाद से ही आए हैं। ये देखें जी, आज मंदिर मंडी लगी थी, रवात मंगल को लगती है बकरों। संगजानी भाईजान बड़ी मंडी है इस्लामाबाद की जो लग रही है। बाटा वाली जो है पिंडी की मंडी है, कैंट की जो इस्लामाबाद वाली मंडी लगती थी 12 वाली, वो संगजानी में लग रही है। जगह उधर काफ़ी है इसलिए उधर ही ज़्यादा माल आएगा, इधर भी आएगा उधर भी आएगा, दोनों जगह आएगा। जिधर से आपको मुनासिब लगता है उधर से खरीदें। ₹3 लाख डिमांड है। $3 लाख डिमांड है, ऐसी खुलवा रहे हैं, ऐसी भी चेक करते हैं ऐसी। ये संगजानी वाली जो मंडी है ये टू प्लाजा से आगे 10-15 मिनट आगे है, राइट साइड पे। मैप पे चेक करें तो उधर आई हुई है। ठीक ठाक है जी मलक मेहर, आप ठीक हैं? 2:20 में डन करें? नहीं जी भाई 2:20 बहुत ज़्यादा है। कितने ऑफिस फाइनल है? इसका 2.5 लाख है जी, 7 है। एक 40 नहीं तो 1.5 में ही मिल जाए तो ठीक है। 1.60 तक भी ठीक है। पता करते
देखते हैं फाइनल कितने का देगा। थोड़ा बहुत फर्क है बता दें 2 लाख रुपया तो हाँ लगता है। लाइन एक साथ नहीं जी, मात खान 160 बोला है नहीं, वो कह रहे हैं 2 लाख रुपए तो आम लग रहा है, मांगता 3 है मलक असद। वालेकुम सलाम हमजा सफारी। हमाद खान अब बोला भी है उन्हें, लेकिन वो कह रहे हैं 2 लाख रुपये अल्लाह करे, तो अब क्या कह सकते हैं। चीज़ ठीक है। इतने के भाईजान आपके सामने लगाए हैं, 160 रंग, बात नहीं बनी कोई। मुनासिब बारे का तो इतने का सौदा होता है, ऊपर आप देख लें, फिर वही बात है पैसे भरने वाली, महंगा ख़रीद लें। वालेकुम सलाम मोहम्मद अब्दुल्ला कुरैश। ऊपर बड़ा लग रहा था, नीचे इतना एक 70 बोला है जी, देखते हैं क्या कहते हैं। ये पकड़ी जरा इधर आ। दोबारा खुलवा रही हैं जी, 230 पे आ गया फ़िलहाल। नहीं जी, 170 से ऊपर नहीं जाना, इससे इतने तक ही समझ आ रहा है हमें। देखते हैं क्या होती है अभी से। नहीं जी भाईजान, अभी इनका देने का मूड ही नहीं है।
साइड है, उस साइड है, ये गली और है, वो साथ वाली और है। आई जाऊंगा तुम्हारे पास। चल अच्छा यार, फिर मैं लेट हो जाऊंगा ना। कितने बजे हाँ हाँ अच्छा है पूरा सवाल वो लेकिन नहीं बस ठीक है, 70 से ऊपर का नहीं बनता है ना। देखते हैं जी, नहीं मिलती तो फिर आगे पड़ता था वैसे 1.5 में भी ठीक है, लेकिन बस 10-20 हज़ार ऊपर वही जो 1.5 तक सही। इस आसरे पर मत रहिएगा कि एंड पे मंडी सस्ती होगी। बहुत ही एंड पे जो लेना है ना आपने, तो 3 से 4 दिन पहले आप अपना माइंड बनाएंगे, 3 से 4 दिन पहले लेना है। आखिरी दिन का माइंड रखेंगे तो यकीन करें 80% चांस होगा कि आप ख्वार होंगे। फिर बेहतरीन हाल है, ख्वारी से भी बचें। 3 दिन 4 दिन पहले खरीद लें। ऐसे ही लास्ट का चांस ना लिया करें, फिर वही 3 दिन पहले ठीक होता है। 3 दिन पहले, 3-4 दिन पहले, 3-4 दिन पहले लें, उसकी थोड़ी खिदमत करें तो आप भी कमाएं। हाँ वीज़ा ले लो अब्दुल राफ़े, आपको मुझे लगता है वीज़ा चाहिए इनसे। आपको मैं इनसे रब्ता करवाता हूँ, आपको वीज़ा लेके देता हूँ डिस्काउंट में। कतर भिजवाते हैं आपको। ऐसा ही है सुफियान शेख, लास्ट का कभी चांस लेना चाहिए। ये चेक करें कि एक और बच्चा है, ये मांग रहे 170 डिमांड है। बनो जी बनो। नाल वाली ने कितने ने? 190 है जी। हाइट में बहुत छोटा ही है, शायद वीडियो में आपको बड़ा लग रहा है, हाइट छोटी है।
खरीदारी नहीं हो रही। ठीक है जी, फ़िलहाल के लिए अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह फिर आएंगे, आपको लाइव दिखाएंगे मंडी।